मस्त खा पी कर दिन भर ऐसे सोने का मजा ही कुछ और है। यार इसकी लाइफ तो बहुत सही है, कुछ काम धंधा नहीं। आह, क्या रे इंसान, क्या बोला तूने? अरे कुछ नहीं कुछ नहीं। जलने की बू आ रही है, मेरी मस्त जिंदगी देखी नहीं जा रही, खुद काम पे जाना पड़ता है तो। अरे ऐसा कुछ नहीं है। नहीं नहीं, अभी अडॉप्ट करके लाए हो तो अच्छे से पालो और काम पे जाओ। ठीक है, मैं काम पे जा रहा हूँ। हो सके ना तो थोड़ा घर पे ध्यान देना, ठीक है? मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ, मैं फिर से सो रहा हूँ। जाते जाते मेरा खाना रख के जाना, समझे?